मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग का है। ये देखो दोस्त लोग चिल्ला क्यों रहे हैं पता नहीं। इतने सारे बेचारे स्ट्रीट डॉग्स हैं जिनके पास घर नहीं है। कल तो गाय से एक डॉग था, उसको देख के इतना मेरे को लग रहा था पिक्चर्स में। ब्रूनो नाम था 5 years का। उसकी मम्मी की डेथ हो गई थी, मतलब जिन्होंने उनको अडॉप्ट किया था। प्लस उसके फादर 87 years, उनको डेलिशिया कुछ बीमारी हो गई, तो ही गोइंग टू रिहैब। और उनका बेटा जा रहा है दुबई, तो उसको लिखा था कोई अडॉप्ट करे। तो मेरी एक दो फ्रेंडें फ़ोन किया उनको, बट उन्होंने उठाया नहीं। आई गेस उनको इतने फ़ोन आते होंगे बुलाते होंगे। तो उसको बोला है मैसेज करने को। लेट्स सी क्या दुख होता है देख के ऐसे डॉग। तो बड़ी बड़ी बिल्डिंग, बड़ी बड़ी बिल्डिंग। तो ब्रूनो को कोई अडॉप्ट कर ले, आई होप। तो कितना लगता होगा यार कि पहले घर है बाद में। तो मुझे पता चला किसी से कि ये लोग ना डॉग्स को मिस हैंडल भी करते हैं, मिस यूज़। उनको मीटिंग के लिए यूज़ करते हैं। सेल लेते हैं हायर प्राइस। वेरी बैड यार। बिल्डिंग कितना रिपेयर हो रही है। कल ऑस्कर मिला था, मैं यहाँ रहता है ऑस्कर की वाली बिल्डिंग, आज नहीं है लगता। कल वॉक पे था वही ऑस्कर गाय। मेरा प्रीवियस व्लॉग देखना। अरे मिला 100 years जिएगा। दिखा देखो वॉक कर रहा है। देखो बर्ड्स को खाना खिलाते हैं यहाँ पे। कैसे उड़ रही है बर्ड्स। फिर वो खाना रखते हैं गैस पे पूरा। बर्ड वो निकाल के रख रहा है, रोटी वोटी याद नहीं, वो दे रहा है खाना ही। तो पॉइंट बनाया होगा गुड डीड। ब्यूटीफुल लग रहा है। अब तक सूर्य उदय नहीं हो रहा। तो कैसे डॉग जा रहा है। लॉट ऑफ डॉग्स इन दिस एरिया। गाड़ी वॉश हो रही है। से अदर रनिंग एंड प्लेइंग द डॉग्स। क्या है आपको दिख रहा है? देखो ये कोई रनिंग कर रहा है। ये गार्डन और बिल्डिंग। लर्निंग क्लास। गाड़ी सीख रहे हैं लोग। मॉर्निंग इट्स ब्यूटीफुल। इट्स ओनली 7 o'clock in the morning. I just love morning. ये देखो जूस बेच रहा है, करेले का, नीम का, एलोवेरा। लोग पीते हैं वॉक के बाद। खाली बदल तो लोग आए नहीं। कुछ ब्यूटीफुल।
ब्यूटीफुल मत कर रहे अच्छा बन रहे यहाँ पे। अभी तक यहाँ पे योगा हो रहा है, जेंट्स होने की जेंट्स कर रहे हैं योगा। Oh my God! What a jump! What a jumpy. Conditioner. Mama, Geji, Maggie. Mama, Geji, Maggie. Date or Mama Peggy. Date or Mama Peggy. Go. Juju Geji,